अगर आप सुबह सुबह खाली पेट तुलसी के 4-5 पत्ते खाते हैं तो आपको, जैसे कि बदलता मौसम है, सर्दी खांसी जुकाम की सबको शिकायत होती है, तो आपको कभी भी सर्दी खांसी जुकाम नहीं होगा अगर आप डेली 4 से 5 पत्ते तुलसी के सुबह सुबह खाली पेट खाते हैं। और फ्रेंड्स, इसके और भी फायदे हैं। इस तुलसी के पत्ते खाने से एक तो आपको स्ट्रेस बिल्कुल नहीं होगा, आपका जो तनाव रहता है वो बिल्कुल दूर रहेगा, और इसको खाने से आपकी स्किन पर ग्लो आएगा। तो आपको करना क्या है, सुबह सुबह ताजे तुलसी के 4 से 5 पत्ते तोड़ लीजिएगा और इन्हें अच्छे से चबा चबा करके खाएं। आपको इसके बहुत फायदे मिलेंगे।